देखिए दोस्तों, कस्टमर के घर पर आ गया हूँ। सैमसंग का 7.2 केजी का वॉशिंग मशीन है और यहाँ पर ये बिल्कुल डेड है, बिल्कुल भी नहीं चल रहा है दोस्तों। देख सकते हो आप, इसका पल्सेटर जो यहाँ पर खड़खड़ सा आवाज़ कर रहा है। तो सबसे पहले जो है इसके पीछे आ जाता हूँ मैं। यहाँ पर देखिए इसका गियरबॉक्स वगैरह, बेल्ट वगैरह बिल्कुल अच्छी तरीके से यहाँ पर लगा हुआ है दोस्तों, फिर भी इसमें जो है आवाज़ आ रही है। आवाज़ को कैसे ठीक करेंगे? तो सबसे पहले जो इसका पल्सेटर है, इसके कैप को यहाँ पर उतार लेना है दोस्तों, जैसे कि मैंने यहाँ पर उतार दिया है। अभी देखिए पल्सेटर के अंदर यहाँ पर ये 8 नंबर का नट लगा होता है, तो यहाँ पर ये ढीला हो गया है, जिसके कारण जो है इसमें आवाज़ आ रहा है दोस्तों। इसका गियरबॉक्स वगैरह बिल्कुल ओके। इस नट को अच्छे से टाइट कर देंगे और कैप को लगा देंगे तो ये आवाज़ बिल्कुल यहाँ पर ख़त्म हो जाएगी और आपका मशीन बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर वर्क करने लगेगा दोस्तों। आई होप दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम। देखिए दोस्तों,